चाबी ले ली ना बेटा। डॉक्टर, थर्ड वेव की रोज नई नई न्यूज आ रही है। ऐसे में परिवार की बहुत चिंता होने लगी है। चिंता की बात ही है। लोगों को लगा कि कोविड गया, सेकेंड वेव और अब थर्ड वेव का खतरा बना हुआ है। वायरस के नए नए वेरिएंट्स डेल्टा, डेल्टा प्लस और भी खतरनाक बताए जा रहे हैं। ऐसे में क्या करें? बस रोज़ाना 2 चम्मच च्यवनप्राश के। डॉक्टर, थर्ड वेव के बारे में रोज नई नई न्यूज आ रही है। ऐसे में फैमिली की चिंता होने लगी है। चिंता की बात ही है। लोगों को लगा कोविड गया, सेकेंड वेव और अब थर्ड वेव का खतरा बना हुआ है। वायरस के नए नए वेरिएंट्स डेल्टा, डेल्टा प्लस और भी खतरनाक बताए जा रहे हैं। पर ऐसे में क्या करें? बस रोज़ाना 2 चम्मच च्यवनप्राश के। हाय व्यूअर्स। अभी आपने जैसा वीडियो में देखा, होती है आपके साथ ऐसी सिचुएशन या आपके अराउंड? ज़माना ही ऐसा आ गया है भाई। समय वक्त ऐसा है कि अगर आपने कहीं छींका, किसी ने और छींका, तो सब निगाहें उसे ही पलट के देखती हैं। वेल, in the second video very rightly pointed out, do not forget to wear your masks when stepping out. आप कहीं पे भी जा रहे हो, इट इज़ नॉट दैट कि बड़े स्टोर्स या मॉल्स में जहाँ ऑलरेडी ये बाय रूल लागू कर दिया गया है दैट यू हैव टू पुट ऑन योर मास्क, अदरवाइज़ नो एंट्री। प्लीज़ वहाँ लगाए भी रहें मास्क को। आप छोटे से छोटे लोकल मार्केट जाइए, दुकान में घुसिए, अंदर कहीं पे भी आप वेजिटेबल शॉपिंग, यू जस्ट स्टेप आउट ऑफ योर हाउस एंड यू शुड बी हैविंग अ मास्क। ये कोई डर की वजह से नहीं कि आपको फ़ाइन किया जाएगा, ये किसी सरकार के कहने की वजह से नहीं, ये मेरे या अन्य लोग जो आपको इस किस्म के सोशल अवेयरनेस और ये ज्ञान बांटते रहते हैं, हम बार बार आई थिंक फ्रॉम पास्ट last more than a year I have been harping the same tune, but yet I will continue reminding you guys, please continue wearing your masks. आपने फर्दर वीडियोस में देखा कि किस तरीके से वो महिला डॉक्टर के आगे अपना फियर शेयर कर रही थी अबाउट द थर्ड वेव। वेल, वेरिएंट्स तो आते ही रहेंगे, आते जाते रहेंगे, देयर विल बी समथिंग न्यू, सम और द अदर वायरस। मुझे तो सबसे अच्छी बात इसमें ये लगती है कि मास्क की वजह से अन्य इन्फेक्शन भी तो नहीं फैलते ना। दिस इज़ सच अ बून, ये जो हमको ये मिला है मास्क का यूसेज। एंड मैनी अ टाइम्स आई हैव सीन कि वो नाक के नीचे हिलगाए रहते हैं, चिन पे यहाँ लगाए रहते हैं, आधा अधूरा पहने हैं, कहीं पे भी खिसक रहा है। ऐसा ना करें, प्रॉपरली पहने। और इफ़ यू सी, देयर इज़ अ पार्ट 2 ऑल्सो ऑफ द वीडियो ऑफ द सेम लेडी वेयर शी इज़ टॉकिंग विद द मास्क, है ना, वो डॉक्टर से बात कर रही है विद द मास्क। आपको लग रहा है क्या वो डबल मास्क पहनी है? उस डबल मास्क के बावजूद भी मी एज एन एक्टर, डिड यू फाइंड कि मेरी वॉल्यूम कम है या ऑडिबिलिटी में कुछ कमी रह गई? नहीं, कमी पूर्ति नहीं थी, बाकायदा सुनाई दे रहा है जो मैं बोल रही हूँ। तो अगर ये आपके मुगालते हैं कि आप मास्क पहन के यू कैनॉट ब्रीद, ऑक्सीजन डिप्राइव होने लगते हैं आप, या फिर आपकी आवाज़ दूसरे तक नहीं पहुंचती। ऑफन आई हैव सीन लोग फ़ोन पे बात करेंगे, मास्क अच्छा खासा पहने होंगे, उसे नीचे उतार देंगे, फिर बात करने लगेंगे फ़ोन पे। यू कैन वेरी वेल बी हर्ड। थोड़े से ये फ्रीडम लविंग, मैं तो बथेरी फ्रीडम लविंग हूँ, बट फाइंड योर सेल्फ कंफर्टेबल मास्क, कॉटन मास्क। आप
देखिए ब्रीदिंग स्पेस हो, ज़्यादा घिसे नहीं मुंह से, लूज़ मास्क भी चलेंगे, इतने नहीं जो लटक जा रहे हो अपने आप, सर हिलाने से पता लगा नीचे ही आ जा रहे हो, बट यू नो find something that suits you so that you can continue wearing it even for long. Just keep the mask on. Also, in the video that you saw, you must have seen and heard the mention of Chavanprash. Nay, it is nothing, it's not a paid thingy at all. And randomly took the name of Chavanprash. ऐसे तमाम immunity boosters हो सकते हैं. तो there it was a part of the script that I had to name some immunity booster, though personally I do trust this Chavanprash. My great grandfather, I have seen him having it, and it has been consumed by the family, our family. Anyway, so वो सिर्फ बात की बात है, लेकिन एक और चीज़ जो आपने नोटिस करी होगी, there are sounds, there are hindrances, there is a noise, there is, I believe, rainfall हो रहा है पीछे, फिर भी आवाज़ सुनाई दे रही है. आपकी भी सुनाई देती है, तो प्लीज़ ये बहाना बना के कम से कम ये मत बोलें कि अहे मैं मास्क नहीं लगा रही, मेरी आवाज़ नहीं आ रही या मैं मास्क नहीं लगा रहा क्योंकि मुझे सुन नहीं पाएंगे लोग. चलिए, do take care, stay safe, bye.